your favor, let's play Holi. Zing आपके लिए लाया है बी टाउन सेलेब्स की होली पार्टी के कुछ खास नजारे. दुनिया फेवर, लेट्स प्ले होली. रंगों में है प्यार की बोले. मेरे पीछे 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 क्यों आए, मेरा चिया चिया क्यों धड़काए. किसी पर चढ़ा था भांग का नशा. बहुत मस्ती कर ली ना. और किसी को रंगों की मस्ती में अपने आप का भी होश नहीं था. वहीं कुछ ने होली को बना दिया अपनी फिल्मों के प्रमोशन का बहाना. इस होली को अगर हम आइटम गर्ल्स की होली कहें तो कुछ गलत नहीं होगा, क्योंकि इस होली पर सारी कॉन्ट्रोवर्शियल आइटम गर्ल्स ने अपने बीच की दुश्मनी भुलाकर एक साथ होली खेली. वैसे होली तो सभी ने मनाई, पर सबसे ज्यादा होली का खुमार छाया था सोफिया हयात पर. लेकिन इन्हें कंपटीशन देने के लिए न्यू आइटम क्वीन वीना मलिक भी कम नहीं थी, जो पहली बार इंडिया में होली के मजे ले रही थी. आज पहला मुकम्मल तजर्बा है जिसमें पूरा सर से लेकर पांव तक मैं रंगों में रंगी हूँ. और आई थिंक दिस आई वुड कॉल दिस होली द फर्स्ट होली जिसमें सही मैंने एंजॉय किया कि होली है क्या. वैसे वीना की ये होली उनकी फिल्म को प्रमोट करने का भी एक जरिया थी. तभी तो देखिए ना कैसे अपनी फिल्म दाल में कुछ काला है के डायरेक्टर्स के साथ झूमती दिखी वीना. यहाँ मुंह तुम्हारा लाल है, दाल में काला है क्या है? पेड़े में क्या डाला है, पेड़े में क्या डाला है. वैसे वीना की ही तरह होली के मौके पर अपनी फिल्म हाउसफुल 2 को प्रमोट करने का मौका तो इस फिल्म की गर्ल ब्रिगेड और डायरेक्टर साजिद खान ने भी नहीं गंवाया. लेकिन ना तो ये गर्ल ब्रिगेड वीना की तरह रंगों में डूबी और ना ही इनके डायरेक्टर साजिद बहके हुए थे. इनफैक्ट यहाँ होली खेलने आए इन स्टार्स के ना तो चेहरों पर और ना ही कपड़ों पर जरा सा भी रंग लगा था. और जिन्होंने होली नहीं खेली वो यहाँ रंग छुड़ाने के तरीकों पर ज्ञान दे रहे थे. वेल गर्ल्स, पहले होली तो खेल लो, बाद में रंग छुड़ाना. वैसे काफी सालों बाद चीची भैया गोविंदा ने भी हमें होली सेलिब्रेट करने के लिए अपने घर बुलाया और हमसे की ढेर सारी बातें. मैं बहुत वर्ष हो गए मैंने होली नहीं खेली और मम्मी थी उस वक्त मैं बहुत एंजॉय करता था. और जो लोग एंजॉय करते हैं मुझे बहुत अच्छा लगता है, तो सिर्फ होली खेले आप लोग. वेल तो कुछ इस तरह हर साल की तरह इस साल भी सेलेब्स की होली रही काफी कलरफुल.